नमस्कार साथियों, मैं परमेंद्र सिंह जन सरोकार मंच टॉक के चैनल पर सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद जन सरोकार मंच टॉक का देवेंद्र जोशी जी का कि उन्होंने इस मंच पर कविता पढ़ने के लिए मुझे आमंत्रित किया। साथियों, मेरा नाम परमेंद्र सिंह, मैं मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश से हूँ। एक प्रकाशन संस्थान सहज प्रकाशन के नाम से चलाता हूँ, कुछ कविताएं लिखता हूँ और एक YouTube चैनल भी चलाता हूँ। मेरा कविता संग्रह कोई भी अंतिम नहीं 2016 में प्रकाशित हुआ था। कुछ कविताओं का अनुवाद अंग्रेजी में हुआ है, उनका भी एक संग्रह फ्रैगमेंट्स ऑफ टाइम इस शीर्षक से हुआ है। पत्र पत्रिकाओं में कविताएं प्रकाशित हुई हैं, लगातार तो नहीं, हाँ, लेकिन बीच बीच में हंस, वागर्थ, अक्षरा, संबोधन, वर्तमान साहित्य, इन सभी पत्र पत्रिकाओं में कविताएं प्रकाशित हुई हैं। अपनी कुछ कविताएं पढ़ना चाहूंगा मैं अपने कविता संग्रह से। इस कविता का शीर्षक है सपने। मैंने आकाश में उछाले कुछ स्वप्न, मैंने आकाश में उछाले कुछ स्वप्न, वे लौट आए। मैंने उन्हें धरती में बो दिया, वे आकाश छूने लगे, वे आकाश छूने लगे। इस कविता का शीर्षक है शोक गीत। एक शोक गीत उन मछलियों के लिए जो पानी में रहते हुए भी मर गईं। एक शोक गीत उन मछलियों के लिए जो पानी में रहते हुए भी मर गईं। एक शोक गीत शव के पीछे पीछे चल रहे दर्जनों लोगों और सैकड़ों छूट गए शवों के लिए। एक शोक गीत उन शब्दों के लिए भी जो समय की शिला से टकराए बिना चूर चूर हो गए। एक शोक गीत कहने के बाद भी शेष रहने की व्यवस्था पर, शेष रहने की व्यवस्था पर। कविता का शीर्षक है मृत्यु। कल नहीं रहेगी देह, अधूरे स्वप्न भी झड़ जाएंगे। कल नहीं रहेगी देह, अधूरे स्वप्न भी झड़ जाएंगे। एक तारा टूटेगा मगर आकाश भरा रहेगा आकाश गंगाओं से। अप्रतिहत घूमती रहेगी धरती अपनी धुरी पर। अक्षांशों और देशांतरों के माथे पर एक शिकन तक न आएगी। घर से आखिरी बार निकलेंगे हम तैयार होकर, अपनी मौलिक बेचैनियों को विराम देते हुए, अपनी मौलिक बेचैनियों को विराम देते हुए। कविता का शीर्षक है बाजार होता शहर। मलबा दर मलबा, परत दर परत चढ़ाता यह शहर मेरे लिए नया और ऊंचा होता जा रहा है। मलबा दर मलबा, परत दर परत चढ़ाता यह शहर मेरे लिए नया और ऊंचा होता जा रहा है। मैं अपनी जगह लगभग दफन होने को हूँ। तमाम लोगों से घिरे होते हुए भी मैं किसी को पुकार नहीं सकता कि जो पहचानना नहीं चाहता क्रूरता से कुचल देता है देखा नहीं कहते हुए। कि जो पहचानना नहीं चाहता क्रूरता से कुचल देता है देखा नहीं कहते हुए। जो समझ नहीं सकता वह ना समझ नकार देता है। जो समझ नहीं सकता वह ना समझ नकार देता है। जो संवार नहीं सकता बेसलीका वह बिगाड़ देता है। यह कैसा समय है कोई बड़ी लकीर नहीं खींचता। यह कैसा समय है कि कोई बड़ी लकीर नहीं खींचता, छोटी लकीर को मिटा देता है। मुझे तेज प्यास लगी है, मुझे तेज प्यास लगी है और बाजार पानी की शुद्धता के
पैमाने बता रहा है और बाजार पानी की शुद्धता के पैमाने बता रहा है। कविता का शीर्षक है मेरा दुख। मेरा दुख मिटा नहीं खो गया, मेरा दुख मिटा नहीं खो गया, अखबार की खूनी खबरों में, उबलती नदियों पर जमी बर्फ में। मेरा दुख मिटा नहीं खो गया, अखबार की खूनी खबरों में, उबलती नदियों पर जमी बर्फ में। मेरा दुख मिटा नहीं कट गया, बच्चों की दूधिया हंसी से, किसान की दराती से। मेरा दुख मिटा नहीं बदल गया, मेरा दुख मिटा नहीं बदल गया, विज्ञापन में और बिक गया और बिक गया। इस कविता का शीर्षक है समय के साथ। समय के साथ गुम गई बहुत सी चीजें, समय के साथ गुम गई बहुत सी चीजें, समय के साथ गुम गया वह जंगल जिससे आसमान दिखाई नहीं देता था। गुम गया बुरे दिनों का उजाला, जिसकी जगह ले ली उजले दिनों के अंधेरों ने। गुम गया बेरी का वह बाग, वह कुआं जिसमें सारी पोथियां फेंक दी थीं। अनुभव के शास्त्र तले दबी उस बच्चे की सिसकियां गूंजती हैं दिमाग के खोखलेपन में। समय के साथ गुम गई छोटी छोटी चिंताएं, समय के साथ गुम गई छोटी छोटी चिंताएं, उनकी जगह ले ली है बड़ी बड़ी चिंताओं ने, जो लगातार खाती हैं और लुभाती हैं। समय के साथ गुम गई माँ बाप की हिदायतें, बुजुर्गों की नसीहतें। समय के साथ गुम गई माँ बाप की हिदायतें, बुजुर्गों की नसीहतें और अपने एकांत में बड़बड़ाती घर की देहरी। समय के साथ गुम गया मेरा चेहरा जिसे मैं पहचानता था, उसकी जगह है ऐसा चेहरा, उसकी जगह है ऐसा चेहरा जिसे दुनिया पहचानती है। समय के साथ गुम गया वह सुख जो उदासी से जन्मा था, अब चारों ओर से घिरा हूं सुख से उपजी उदासी से। समय के साथ गुम गई बहुत सी चीजें, समय के साथ गुम गई बहुत सी चीजें, यात्रा में पीछे छूटे सहयात्रियों की विदाई की मुस्कान की तरह, विदाई की मुस्कान की तरह। कविता का शीर्षक है हम। इत्र निकाल लिए जाने के बाद फेंक दिया गया पुष्पावशेष हैं हम। इत्र निकाल लिए जाने के बाद फेंक दिया गया पुष्पावशेष हैं हम, चुकी हुई देह का थका हुआ ऐन्द्रिक बोध। हम तुम्हारी महानताओं से आतंकित बेऔकात स्वप्न हैं। हम तुम्हारी महानताओं से आतंकित बेऔकात स्वप्न हैं। तुम्हारे उपजीव्य को प्रसाद सा गटक कर आभार प्रदर्शन की मुद्रा में झुके मुक्ति के स्वप्न। हमारे खुश होने की हर वजह पर तुम्हारे लठ तने हैं। हमारे खुश होने की हर वजह पर तुम्हारे लठ तने हैं, जिन्हें तुम संस्कृति का हलंत बता रहे हो। सूखता है हलक, गला छीलती है सांस, मगर हम गा रहे हैं स्वागत गीत। लहूलुहान हाथों से राजपथ सजा रहे हैं, बजा रहे हैं समय का नगाड़ा। चकमक के उजाले में घुल रही है हमारे उछाह की गमक। यहीं कहीं धूल खा रहा होगा हमारे आंसुओं से भीगा रुमाल। यहीं कहीं धूल खा रहा होगा हमारे आंसुओं से भीगा रुमाल। कविता का शीर्षक है हमारे बच्चे। हमारे बच्चे भी चलते हैं ठुमक ठुमक, हमारे बच्चे भी चलते हैं ठुमक ठुमक, उनकी भी पैंजनियां मधुर बजती हैं। हमारे बच्चे भी चुरा कर करते हैं तिलगुड़ी,
हमारे बच्चे भी तोड़ते हैं खिलौने, स्लेट, धनुष, मगर हमारे बच्चों की लीलाएं देखकर कवि उपमाएं नहीं गढ़ते, देवता पुष्प वर्षा नहीं करते, देवता पुष्प वर्षा नहीं करते। बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों, बहुत बहुत शुक्रिया।